हेलो एंड वेलकम टू एन अदर वीडियो। मैं हूं डॉक्टर पीके वैद। आज आपको दिखाऊंगा एक बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक तुलसी कल्प मधु। ये जो है किस किस बीमारियों में फ़ायदेमंद है, किन किन बीमारियों में इसको आप कैसे प्रयोग करके आप इसका बेहतरीन रिज़ल्ट प्राप्त कर सकते हैं। और ये कोरोना काल चल रहा है, तो इस कोरोना काल में ये आपको कैसे फ़ायदा करने वाली है, क्या क्या इसमें मुख्य कंपोजिशन है जिसका प्रयोग करके ये आयुर्वेदिक मेडिसिन तैयार की गई है। तो पूरी जानकारी लेने के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें आपका अपना पसंदीदा चैनल। हाँ, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक कर लें, सब्सक्राइब करें और ऐसे ही यूजफुल कंटेंट को प्राप्त करने के लिए जैसा कि मैं दिखा रहा हूँ, ये तुलसी कल्प मधु 100 ml का जो है हिंदुस्तान हर्बल फार्मेसी का ये बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। इसका जो कंपोजिशन है, इसमें तुलसी है 10 मिलीग्राम है, मुलेठी है, मुलेठी का एक्सट्रैक्ट है, वासना है और साल सोमलता है, पुदीना है, अजवाइन है। तो ये सब एक्सट्रैक्ट फॉर्म में है। इसको जो है प्रयोग करके ये दवा तैयार की गई है और ये मात्र 17 रुपीज़ की जो है ये दवा है। और इसका उपयोग जो करना है, आपको खांसी की दिक्कत हो रही है, कफ है, ठंडी लग रही है, एलर्जी है किसी भी प्रकार की, या आपको ब्लड में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन है, नहीं ठीक हो रहा है, बार बार सर्दी जुखाम आपको परेशान करता रहता है, तो आप ये दवा 5 ml की मात्रा में 100 ml पानी में डाल के अगर आप इसे गर्म पानी में गुनगुना करके ये दवा प्रयोग करते हैं मिला के, तो आपको बहुत सी समस्याएं जो होती हैं, ख़ास करके आपको खांसी आने की समस्या, कफ बहुत ज़्यादा बनता है और सर्दी जुखाम बुखार से परेशान हैं, तो ये दवा आपको बहुत ही यूजफुल और एन आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी मेडिसिन है। हिंदुस्तान हर्बल फार्मेसी की बहुत ही अच्छी ये कफ सिरप है और बहुत बढ़िया रिज़ल्ट है। आप इसे एक बार ज़रूर प्रयोग करके इसका बेहतरीन रिज़ल्ट प्राप्त कर सकते हैं। इसका जो भी कंपोजिशन है वो सब आयुर्वेद है। आयुर्वेद आपके स्वास्थ्य को बहुत ही बढ़िया करता है। स्वास्थ्य से संबंधित जो भी समस्याएं हैं उसे आपको दिक्कत जो भी होती है उसे दूर करने में, और इसका सबसे बड़ी जो बेनिफिशियल वो होता है ये है कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो इसमें आप डोज देख लें, 1 से 2 टीस्पून ट्वाइस ए डे आर डायरेक्टेड बाय फिजिशियन। 1 से 2 टीस्पून आपको लेना है सुबह शाम, या आप अपने डॉक्टर के संपर्क में इसे ले सकते हैं। इस दवा का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहां से ये दवा को आप ले सकते हैं, या आप अपने यहाँ नज़दीकी जो भी आपके यहाँ आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर हैं वहाँ से ये दवा आप प्राप्त कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी कफ सिरप है, बहुत बढ़िया रिज़ल्ट है। और इसे एक बार पुनः देख लें, तुलसी कल्प मधु के नाम से आपको ये दवा मार्केट में आसानी से उपलब्ध मिलेगी। तो इसको प्रयोग करके आप अपनी तमाम प्रकार की छोटी छोटी समस्याएं, मौसम परिवर्तन, जैसे इस समय मौसम परिवर्तन हो रहा है तो उस समय आपको बहुत सारी समस्याएं हो सकती हैं, खास करके सर्दी जुखाम बुखार आने की समस्या, तो इसे आप खांसी आने की समस्या, तो इसे आप अपने घर में ज़रूर रखें और इसका बेहतरीन रिज़ल्ट प्राप्त करें। ये बहुत अच्छी दवा है, तो इसको रखना ज़रूरी है अपने घर में। धन्यवाद।